यूट्यूब फैमिली, ये देखिए मेरा एक सब्सक्राइबर था जो दुबई में रहता है, वो कल ही आए हैं और वो ना इतना बड़ा गिफ्ट लेके आया है। आर्किटेक्ट कलर से ये 150 का है। अभी मैं इसका अनबॉक्सिंग कर रहा हूँ और एक है ना, ये मेरा मिनी व्लॉग है, इसलिए आप इसमें बने रहे। अस्सलाम वालेकुम तो बोलना ही भूल गया। चलो तो अनबॉक्सिंग हो गया, तो देखते हैं अंदर से क्या निकलता है। आर्किटेक्ट से तो कुछ कमाल ही होगा। ये क्या है? बिखर गया पूरा बिखर गया। तो ये देखिए पूरा कलर का सेट मिल गया। थैंक यू आंटी। मेरा व्लॉग्स को है ना शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, फॉलो करिए। और ये देखिए शॉर्पनर, सीजर, टूथ सीजर, और ये देखो क्या है, ये क्या है, क्या है, क्या पता नहीं चला।